यहाँ पे आप देख सकता है Zed Air 13.3 इंच HDMI वाईफाई ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इंटेल क्वाड कोर प्रोसेसर DDR3 4GB रैम 64GB स्टोरेज इंटेल HD ग्राफिक ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज 10। तो दोस्तों अभी टीयर डाउन करूंगा मैं, अभी पावर ऑन करके एक बार सिस्टम को देख लूंगा। तो ये है सिस्टम 4GB रैम, स्पीड 2133 मेगाहर्ट्ज और प्रोसेसर है सेलेरॉन प्रोसेसर।